धरती को हिला देने वाला ज्वालामुखी, उससे पहले लाइक और सब्सक्राइब कर देना। ये ज्वालामुखी जब फटा, इसकी आवाज 2300 किलोमीटर तक साफ सुनाई दी। इसका मतलब अगर आप दिल्ली में हैं तो आवाज चेन्नई तक पहुंच गई और इसका असर 250 किलोमीटर तक दिखा। समुद्र में एक बड़ा गड्ढा बन गया। इसने 58 किलोमीटर ऊपर तक राख और धुआं का गुब्बार बना दिया। इसका मैग्मा 1000 डिग्री सेल्सियस तक गर्म था और इसका नाम है टोंगा वोल्केनो। जाने से पहले लाइक और सब्सक्राइब करने